नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका फार्मेसी किंग पर। मैं हूं चिरंजीवी। तो आज हम जानने वाले हैं कैडीफाइलेट एलिक्सिर सिरप के बारे में। थियोफाइलिन इथेनोएट ऑफ पिप्राजिन इफेड्रिन हाइड्रोक्लोराइड एंड गुआफेंसिन इसका फार्मूला होता है। कैडीफाइलेट एलिक्सिर सिरप मुख्य रूप से 12 मासी 12 महीने होने वाले एलर्जी और मौसमी एलर्जी के इलाज के लिए कैडीफाइलेट एलिक्सिर सिरप का इस्तेमाल किया जाता है। यह 200 ml का सिरप लगभग 80 रुपये के प्राइस में मार्केट में उपलब्ध है। कैडीफाइलेट एलिक्सिर सिरप का इस्तेमाल मुख्यतः मौसमी एलर्जी, सूखी खांसी का आना, सांस फूलना, अस्थमा, दमा, फेफड़ों और गले में जमी हुई कफ